हुजूर को सबसे ज्यादा गम क्या रहता था? रोजी रोटी का नहीं, उसका भी बंदोबस्त किया, तालीम ताल्लुम का भी बंदोबस्त किया। हुजूर का सबसे बड़ा एहसास ये था कि मेरी उम्मत दोज़ख से बच जाए, जन्नत में जाए, गुमराह अकायद से बाहर आए, राह हक इन्हें नसीब हो। उसके लिए नबी पाक जद्दोजहद करते। हुजूर को रोड़े मारने वाले, पत्थर मारने वाले, कांटे बिछाने वाले, गर्दन पे ओजड़ियां रखने वाले रात को सुकून से सो जाते, और नबी पाक इन्हीं लोगों के लिए रात को हाथ उठा के हिदायत की दुआएं करते रहते। वो रोड़े मार के सो गए जाके, और जिसने रोड़े मारे वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला। और किसी ने कहा था, लेके पहलू में गमे उम्मत नादार आए। वो देखो उम्मती उम्मती कहते हुए सरकार।